किसान रोज अपने सूखे खेत में मक्का काटने जाता था। गर्मी बहुत थी, लेकिन वो मेहनत करता रहा। जब वो थक कर घर पहुंचा तो रोटी की टोकरी में बासी रोटी थी। कुछ खाने को नहीं था, अनाज भी खत्म होने वाला था। तभी बाहर एक आवाज आई। किसान निकला तो देखा एक बड़ा तोता और उसके दो छोटे बच्चे भूख से तड़प रहे थे। किसान ने अपने मक्के के कुछ दाने निकाले और बिना कुछ सोचे तोते के आगे रख दिए। कुछ ही देर में तेज बारिश शुरू हो गई। किसान भाग के खेत में गया तो वहां एक चमकती हुई चिट्ठी मिली। उस पर लिखा था, जिसने बिना मांगे दिया उसे सब कुछ मिलेगा। किसान की आंखों में आंसू थे। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब भी।